टू माई चैनल। मैंने फुटबॉल मंगाया फ्लिपकार्ट से, आप देख ही सकते हैं। चलो मैं फाड़ता हूँ इसको अब। देखिए मैं बहुत ही एक्साइटेड हुआ इसमें पंपर भी मिला है हमको। देखते हैं, फाड़ दिए हैं हमको भी। और ये बॉल निकली इसके साथ, ये देखिए ये पंपर आया है। तो पहले इसको खोलेंगे हम लोग गाइस। ये देखिए गाइस, और ये इसके अंदर और एक, और ये रही हमारी पिन। देखिए प्यारी सी पिन है हमारी, देखिए प्यारी सी पिन है। और ये हमारा फुटबॉल, इसका छेद यहाँ पे है। हम लोग इसको खोलते हैं पहले। तो पहली बात ये है गाइस, निकल जा वीडियो पास कर। तो खुल गई हमारा पंपर भी। ये देखिए गाइस, ये देखिए ये देखिए। हम इसमें लगाएंगे पिन। हटाइए सब कुछ, इसमें लगाएंगे हम पिन। ये भाई कहाँ गया पिन? ये देखिए पिन, देखिए गाइस बहुत अच्छी क्वालिटी की पिन है ये। और ये सब पिन है जो बहुत ही एक्सपेंसिव होती है, एक्सपेंसिव से भी एक्सपेंसिव होती है गाइस। ये सब पिन क्वालिटी ही कुछ और है, आप नहीं समझोगे। और आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना यार भाई, प्लीज़। कोई सब्सक्राइब ही नहीं करता है। ये देखिए आप हवा सुनिए, हवा अच्छी है गाइस की। और मैं इसमें एयर फिल करूँगा। और ये मैं पहले इसको अच्छे से करूँगा, नहीं तो पिन अंदर टूट जाती है। और ये बॉल गई और घुस गई है। और इसको पंप करेंगे। और ये देखिए हाँ तब पंपर भर देख ले लो। ये देखिए गाइस, इसमें एयर हो रही है गाइस। ये है मेरा थर्ड फुटबॉल। पहले मैं लिया था साइज 3 का, फिर मेरे दादाजी ने मुझे दिया था एक वाइट एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन का, वो मुझे अच्छा नहीं लगा। तो मैं ये कुछ सालों बाद ये बॉल खरीदा हूँ। ये बॉल ये है, ये यहाँ पे यूज हुई थी। ब्राज़ील का एक वर्ल्ड कप है, वहीं पे यूज हुई थी। और ये फुटबॉल जितने में दिखनी अच्छी है, खेलने में भी उतनी अच्छी है। भाई पसीने छूट रहे हैं फुटबॉल पंप करते करते यार। ये देखिए गाइस, और ये गाइस बॉल देखिए हमारी। देखिए गाइस फुटबॉल की कलर है जो बहुत ही अच्छी है। ये देखिए फीफा वर्ल्ड कप ब्राज़ुका। देखिए गाइस, ये देखिए फीफा वर्ल्ड कप ब्राज़ुका ऑफिशियल मैच बॉल। बहुत ही अच्छे टाइप के बॉल्स होते हैं ये सब, जो वर्ल्ड कप में यूज होता है। वो सब प्लेयर लोग को देना चाहिए खेलने के लिए। तो फुटबॉल के और ये देखिए आप वीडियो में जैसा आप देख रही है, आपको ऐसा ही फील करना है, गलत तरीके से मत करना, क्योंकि का फुटबॉल भी फूट सकता है। देखते हैं कितना भरा है। और थोड़ा पंप लगेगा गाइस। ये पंप निकल क्यों रहा है यार? चल वहाँ करिए ना बोलो ना करे तू तो चलने कर नीचे गाइस, तो ऐसे कोनो प्रॉब्लम नहीं होता। ये देखिए अभी तक नहीं बना है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। रोक नहीं सकते, जब फुटबॉल फूट जाए तो तब दिखाइए। अभी ना रुक। ये देखिए और देखना पड़ेगा। तो बॉल मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक से पंप तो नहीं हुई है, लेकिन ये आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखिए बॉल देखिएगा। इस क्वालिटी तो बहुत ही शानदार है। हमारे कैमरामैन को यहाँ पे चोट लग भी गई है ये फुटबॉल से। हमारे कैमरामैन जी को, कैमरामैन है ना वो मेरा सबसे अच्छा फ्रेंड है। मैं अपने फ्रेंड्स को ही बनाता हूँ कैमरामैन। इसका नाम है जॉय। ये मेरा मौसी का बेटा है, क्योंकि ये मेरे बहुत हेल्प करते हैं मेरी सारी चीज़ में। ये पढ़ाई भी अच्छी करते हैं। और ये देखिए मेड इन इंडिया साइज 5। देखिए मेड, अरे क्या है ये, नॉस्टन निडल फैटली क्या है ये नहीं पता। मेड इन इंडिया 5 देखिए।
अब मैं फिर से पंप कर रहा हूँ गाइस, ठीक से पंप नहीं हो रहा है इसमें यार, क्यों? अच्छी फुटबॉल तो है लेकिन ज़्यादा पाम पंप निकाल अच्छा हो रहा है। लो, पाम निकाल लो। ऐसे यार, अरे अरे पाम निकाल लो। ये फुटबॉल लोग को ना यही सब फुटबॉल अच्छी लगती है। मैं अपना चैनल बदलने वाला हूँ। चैनल का नेम रहेगा, पहले था ZMZ गेमर, फिर मैं किया क्रिकेटर 07, अब होगा पेरिस सेंट जर्मन इलाका, नहीं फुटबॉलर विथ ओम, ये रहेगा। और ये देखिए गाइस, बॉल को देखिए आप, बॉल सब तो हो गई है, और अच्छा रहेगा, और पंप करना। मेरे मुंह में देखिए आप पसीने, कितना पसीना आ चुका है। अबे मेरा मुंह पे मत दिखा करना, मैं फुटबॉल तो दिखाऊं। फुटबॉल खुद गिर रही है, पता नहीं क्यों, हम लोग पंप कर रहे हैं शायद इसीलिए। और ये देखिए फुटबॉल गाइस, यस फुटबॉल देखिए, अरे फोन हो ना, छोटे बॉल। और ये देखिए रेस्को, ये रेस्को कंपनी का दिया है पंप। देखिए रेस्को कंपनी का ये पंप है, बहुत ही शानदार क्वालिटी का आता है। कुछ ना होते, और फिर से हवा भरेंगे, हवाई भाग ही नहीं रही है। तू हम भर दे, तुरंत भर दो, तू खाली पकड़ लेगा। छोड़ो के लाई कौन सी ना देखो ना, खराब हो जाते हैं वीडियो में, और चलते वो वीडियो खराब हो गई। देख हवा निकल रही है। मेरा भाई बहुत चिल्ला रहा है, ये वीडियो रोक, चल फिर से स्टार्ट कर वीडियो। स्टार्ट कर दे तो फिर बोल देंगे। छोड़ना पड़ता है। ये देखिए गाइस, और थोड़ा पंप बचा है। भाई कितना पंप लगता है, मेरी जान खा जाएगा ये पंप। और ये कैमरामैन हंस भी रहा है साला। गाइस मेरे फेवरेट फुटबॉल में से एक है, लेकिन ये तो मेरी जान खा गई है। और ये पंप निकाल दिए है, और बम से देखिए इसका, ये शानदार क्वालिटी का है। ये देखिए मेरे मम्मी के तो अब मुझे जानते ना देखिए, बॉल गया कैमरामैन को वहाँ पे, और हवा लगी। और कल हम लोग जाएंगे सुबह ग्राउंड। ये देखिए पंप भरते जा रहे हैं हम लोग। मुंह पे मेरे मुंह पे आंसू से इतना पसीना क्यों आ रहा है? ओ माय गॉड गाइस, बाप रे इतना पसीना। और ये बॉल तो बाप रे बाप, तो मेरा बाप है फुटबॉल। पहले भरा, मैं सोचा इजी होगा, 1 ही 2 मिनट में बन जाएगा, लेकिन ये तो मेरा बाप से भी बाप है ऊपर। अब देखता हूँ भरा है कि नहीं, थोड़ा और गैस निकाल रहे हैं भाई। बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।